हेलो गाइस, आई एम रीना होरो। आप सबको मेरी तरफ से नमस्ते, यीशु सहाय और झारखंडी जोहार। आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। मैं सबसे पहले उन लोगों का धन्यवाद करती हूँ जिन्होंने मुझे सपोर्ट किया और हर वीडियो में अपना प्यार दिखाया। आशा करते हैं आगे भी वो ऐसे प्यार दिखाते रहें। आज के इस वीडियो में मैं आपको ट्रेन का सफ़र दिखाऊंगी जो हटिया से दिल्ली तक का है, जिसमें हमें पहाड़, जंगल, खेत, नदी और प्राकृतिक सुंदरता देखने को मिलेगा। और मैं जानना चाहूँगी उन लोगों से जिन्होंने ट्रेन में सफ़र किया है। प्लीज़ मुझे अपना एक्सपीरियंस कमेंट करिए और बने रहिए इस वीडियो में। थैंक यू।
जहाँ पे जो रहते होंगे उसको कितना अच्छा लगता होगा।
स्टेशन आया है, वैसे देखते हैं कौन सा स्टेशन आया है। वरकुंडा, वरकुंडा, ऐसा नाम है। तो ये स्टॉपेज नहीं है, तो ट्रेन यहाँ पे नहीं रुकेगी, ट्रेन चलती रहेगी आगे।
हम लोग खाना खा लिए हैं और रात हो गया है, थोड़ा देर में सो जाएंगे। और चलते हो रात में कैसा लगता है व्यू ट्रेन में। चलते हो ट्रेन में। ट्रेन 1 घंटा लेट चल रही है और देखो कब पहुँचाएगी कल। इसका 1 बजे का टाइमिंग आ रहा था, तो देखो कब पहुँचाएगी। सुबह मॉर्निंग में 6 बजे कानपुर पहुँचाएगी। पूरा अंधेरा है, पूरा अंधेरा हो रहा है। कहीं पे भी लाइट नहीं है, जंगल वाला एरिया है, आसपास कोई भी नहीं है। अच्छा लग रहा है पूरा। बारिश आ रही है यहाँ पे, कुछ जोर से बादल करा कर रहे हैं, बिजली कड़क रही है। बारिश आएगी। बारिश वाला मौसम हो रहा है, ठंडी हवा चल रही है। बारिश वाली हवा चल रही है। रात में कैसा नज़ारा होता है, ठंडी हवा के साथ में। अच्छा लग रहा है। ट्रेन चलते रहता है। बारिश आने वाली है यहाँ पे, बारिश दोबारा स्टार्ट हो रही है, दोबारा बारिश आएगी। गुड मॉर्निंग गाइस, कानपुर आ गया है, कानपुर सेंट्रल। अभी सुबह के 7 बजे हैं और हम कानपुर पहुंचने वाले हैं बस। ट्रेन रुकी शायद यहाँ पर। चंदारी, तो चंदारी स्टेशन है। चंदारी के बाद ही कानपुर आएगा। आई थिंक नेक्स्ट स्टेशन कानपुर है। तो ट्रेन चल रही है आधा घंटा लेट अभी, तो 2 मिनट बाद इसकी नेक्स्ट स्टेशन कानपुर आ रहा है। कानपुर में ट्रेन रुकेगी 5 मिनट, देन आफ्टर द नेक्स्ट स्टेशन इज आनंद विहार। कानपुर आने वाला है गाइस। कानपुर
इलाहाबाद के बहुत बड़े फेमस है इलाहाबाद। केले देखो यहाँ के कैसे हैं। लिफ्ट है यहाँ पे। तेजस ट्रेन देख सकते हो, तेजस ट्रेन है। काफ़ी अच्छी ट्रेन है, कलर बड़ा अच्छा है इसका। ये रसोई यहाँ है जहाँ पे खाना बनता है गाइस, अच्छा खाना बनता है यहाँ पे। बहुत ऊपर अलग ही अच्छा लग रहा है, बिल्डिंग जो भी है बिल्डिंग अच्छा लग रहा है। यहाँ पे खाना बनता है, रसोई यहाँ, गाड़ी भी चलती है यहाँ पे। आई थिंक ये बाहर निकलने का रास्ता होगा कानपुर वाला। तो दोबारा चलते हैं अपनी सीट पे। ये ट्रेन कब चल पड़े पता नहीं, तो ट्रेन छूट ना जाए इसलिए चलते हैं सीट पे। गाड़ी के लिए रास्ता, नीचे जाने का रास्ता यहाँ से है, बाहर जाने का रास्ता गाड़ी से। लखनऊ से न्यू दिल्ली जा रही है ट्रेन, ट्रेन काफ़ी अच्छी है। लखनऊ से न्यू दिल्ली जा रही है। लखनऊ से होके आइए, लखनऊ का रूट अलग है थोड़ा सा, कानपुर का रूट अलग है। तो S2 में सीट है मेरी, S2 में है सीट नंबर 36 एंड 33। ट्रेन सफ़र में मैं वैसे खाना बहुत कम खाता हूँ, ना के बराबर, तो मेरे को भूख नहीं है अभी। घर पहुँच के मैं ट्रेन चल पड़ी है कानपुर से, और कानपुर स्टेशन अब जा रहा है बाहर। नेक्स्ट स्टेशन 51 स्टेशन आते हैं बिटवीन कानपुर एंड हाथिया।
रत्ना जंक्शन को जाने वाली कुछ समय में प्लेटफॉर्म क्रमांक 3 पर आरक्षित। पहुँच चुके हैं, यहाँ से 10 मिनट का रास्ता है। अब देखो कब पहुँचाएगी ट्रेन। बारिश हो रही है यहाँ पे, आप देख सकते हो बारिश हो रही है। मौसम बहुत अच्छा है यहाँ का। आगे पैसेंजर गाड़ी तो गाइस हम आनंद विहार पहुंच गए फाइनली। इतना लंबा सफ़र और अब हम पहुंच गए आनंद विहार। राइट टाइम पे ट्रेन चल रही थी, राइट टाइम पे हम पहुंचे आनंद विहार। तो अभी हम बाहर आए हैं स्टेशन से। तो आगे है मेट्रो स्टेशन है, वहाँ पे जाएंगे अभी। और ये है आनंद विहार। तो वहाँ से अभी हम निकले थे पीछे की तरफ से। यहाँ से भी गेट है निकलने का, जाने का। तो दोनों तरफ से है गाइस। अब हम जा रहे हैं वापसी तो नहीं जा रहे, मेट्रो जा रहे हैं। मेट्रो पकड़ेंगे, मेट्रो से फिर कश्मीरी गेट जाएंगे। एंड देन कश्मीरी गेट से आगे वी विल टेक बस। यहाँ से भी देखो कितनी भीड़ है गाइस, बहुत भीड़ रहती है यहाँ पे, बहुत भीड़। क्योंकि बिहार हो गया, यूपी हो गया, झारखंड, कहीं पे भी जाने के लिए जो रूट है ट्रेन का वो इधर से ही है। तो यहाँ बहुत भीड़ रहती है। वहाँ पे टैक्सी वगैरह है, ओला ऊबर देख सकते हो आप। और उससे उस तरफ एक बस स्टैंड भी है, इसका बहुत बड़ा सा बस स्टैंड है इसका। और मौसम को देख के लग रहा है बारिश बहुत ज़ोर से आई थी, जा चुकी है। एक बड़ी सी LED लगी है, पता नहीं इसमें दिखा क्या रहा है, कुछ ना कुछ तो दिखाई रहा है। तमिलनाडु के बारे में बता रहा है। ओह गुड। तो चलो अब चलते हैं, उस पुल पे चढ़ेंगे, वहाँ से लेफ़्ट साइड में जाएंगे, फिर मेट्रो पकड़ेंगे। मेट्रो का टिकट लेंगे, वो मैं पेटीएम से बुक कर दूँगा। लाइन में खड़ा होने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा, इससे हमारा समय बचेगा। तो कितनी भीड़ अभी ट्रेन से निकली है, अब सारे के सारे जाएंगे कहीं ना कहीं अपनी मंजिल में जाएंगे। तो ये मेट्रो स्टेशन है ये वाला, और इसी के नीचे की तरफ है बस स्टैंड है इसका, ISBT का, आनंद विहार।
स्टेशन प्लेटफॉर्म तथा ट्रेन के अंदर और ट्रेन स्टेशन सिक्स मेट्रो इसमें अभी हम जाएंगे। अपनी सीट पर मोबाइल फोन और छोटे बच्चे तथा बैग का हाथ तोड़ पर ध्यान रखें, क्योंकि आपकी थोड़ी सी लापरवाही से ओके, सो यहीं पे मैं एंड करता हूँ इस ब्लॉग का। और बच्चा चोरी हटिया से आनंद विहार, फाइनली आनंद विहार पहुँच चुके हैं हम। ओके गाइस, बाय बाय।